नमस्कार, आप देख रहे हैं चिनाब टीवी का हिंदी बुलेटिन और मैं हूं अंजना ठाकुर। तो आइए नजर डालते हैं आज के मुख्य समाचारों पर। सबसे पहले सुर्खियां। डोडा में 75वें स्वतंत्रता दिवस से पहले फुल ड्रेस रिहर्सल। बीजेपी कार्यालय में तिरंगा झंडा लहराते नहीं देखा जा रहा। रामबन में हर घर तिरंगा के तहत मनोरंजन के लिए सेना द्वारा दौड़ का आयोजन किया। किश्तवाड़ में 75वें स्वतंत्रता दिवस समारोह के लिए आज फुल ड्रेस रिहर्सल हुई। अब खबरें विस्तार से। स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष में फुल ड्रेस रिहर्सल आज स्पोर्ट्स स्टेडियम डोडा में आयोजित किया गया। डोडा के अतिरिक्त उपायुक्त डॉक्टर आर के भारती ने परेड का निरीक्षण करने के बाद जेकेपी आईआरपी 5वीं बटालियन सीआरपीएफ स्कूली बच्चे एनसीसी सीनियर और जूनियर विंग और जिला पुलिस बैंड की टुकड़ियों में मार्च पास की सलामी ली। अधिक जानकारी के लिए देखिए प्रदीप सिंह राणा की ये रिपोर्ट। सर फूलों की बरसात होती। डॉक्टर रवि भारती सर की ऑपरेशन और परेड कमांडर शोकत अली बेग आहिस्ता आहिस्ता किसकी टुकड़ियों की तरफ, पुलिस की टुकड़ी। जूनियर डिविजन वाइस हेडक्वार्टर स्कूल डोडा और एनएसएस की टुकड़ी को वहां खड़ा कर दिया गया है। खूबसूरत परेड की इंस्ट्रक्शन के बाद मेहमान खुशी की गाड़ी आहिस्ता मंच की तरफ अग्रसर होती हुई दिया है। हम किसी से कम नहीं है, वो खेल का मैदान हो, वो जल का मैदान हो, या वो तरक्की का मैदान हो, थोड़ा विश्राम कर दिया जाए। टीम ऑफ ऑफिसर्स एंड ऑफिसर्स ऑफ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन डोडा, elders, brothers, sisters and their children. Today, we have assembled here to mark the celebration of 76th Independence Day. India has completed 75 years of independence. All of us know that India gained freedom from the British rule on 15 August 1947 after sacrifice of thousands of lives, and to remember all the freedom fighters who sacrificed their lives is the need of the all. We are salute and pay homage to all who sacrificed their lives to make India free from the British rule and pray that the dreams of our freedom fighters for the prosperity of our country are fulfilled. It is also necessary to remember to all who sacrificed their lives to defend the country at the borders as well as for the internal security of the nation. At the time when we got freedom, the socio-economic and educational scenario of the country was miserable. The people who confronted with the problems of food, shelter and clothing, roti, kapda aur makan, besides healthcare, drinking water and education. People could not even dream of the present day modern amenities of life which we are enjoying today. The country as a whole and the Union of Jammu and Kashmir has made great progress during these 7 decades of independence. If we turn the pages of history, we will come to learn that agriculture sector has been completely modernized by making use of the modern means of agriculture, chemical fertilizers, improved variety of seeds and means of irrigation, resulting into the tremendous increase in agriculture production. India has thus become not only self-sufficient in food grains, but is also exporting various crops to other countries. In the field of education, our country has achieved many milestones in universalizing elementary education and providing higher education to the doorsteps of the people by opening colleges or schools at every tehsil headquarters, and also with expansion of the university campus in many places of UT of Jammu and Kashmir. This speaks of kind of expansion and development that has taken place for providing higher education facilities in UT of Jammu and Kashmir, so that people are educated to ensure overall progress and development of Jammu and Kashmir. There has been revolutionary advancement in the health
जिसके विष्णुदेव प्रसाद सब्र स्पेक्टर प्लाटून कमांडर है, एसएसपी के नाम से जानी जाती है, हमारी बेहतरीन पैरामिलिट्री फोर्सेज जिनका शुमार होता है, खूबसूरत अंदाज थ्री जिसके प्लाटून कमांडर है, अपना खूबसूरत आर्मड पुलिस का एक रवायती जो साथे पहने होते हैं इनके, इनकी यूनिफॉर्म अद्भुत खूबसूरत अपनी यूनिफॉर्म में ये जम्मू कश्मीर पुलिस के जवान जो चप्पे चप्पे पे शहीद दिनों से इस शहर की सुरक्षा में लगे हुए हैं और बड़े खूबसूरत अंदाज से प्रेस ये अपनी बनाई हुई फोर्स जिसने काफी जंगलों के ताबूत से बचाने में बहुत बड़ा रोल निभा रहा है, खूबसूरत अंदाज से ये टुकड़ी मंच के सामने से गुजरते और कौमी परचम को सलामी देती। पड़ोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजवे का दिल में है, वक्त आने पर तुमको बता देंगे आसमां, अब से हम क्या कहें क्या हमारे दिल में है तो हम राजनीति टुकड़ी बहुत ही है। नितिन सिंह इसके प्लाटून कमांडर है, बिल्कुल खूबसूरत अंदाज से खूबसूरत टुकड़ी हुआ एक खूबसूरत यूनिफॉर्म में, अब एनसीसी नेवी में जिसके आशीष प्लाटून कमांडर है और लड़कियों और लड़कों का ये एनसीसी जूनियर डिवीजन बॉयज हाई सेकेंडरी स्कूल डोडा, सुजल शर्मा और माजिद अली सरगर जो इनके इंचार्ज ऑफिसर है एनसीसी है, बड़े खूबसूरत अंदाज से पेश करते रहे बच्चे बिल्कुल एक सीन में खूबसूरत यूनिफॉर्म में, जिससे लड़कियां और लड़के अपने स्कूल यूनिफॉर्म में आगे बढ़ते हुए इस बात का जय घोष करते हुए कि हम अपने कौमी परचम की आन बान शान के लिए, और मोनिका ये लड़कियां भी किसी बात से अपने आप को कम हंसने वाली नहीं है, एक खूबसूरत अद्भुत नजारा अपने स्कूल के परचम को झुकाती थी, कौमी परचम को सलामी देती, लड़कियों की एक और टुकड़ी ग्रीन मॉडल हाई सेकेंडरी स्कूल की बड़ी खूबसूरत अंदाज बड़े खूबसूरत अंदाज से अपने स्कूल के परचम को झुकाते हुए कौमी परचम को सलामी देते हुए कदम से कदम मिलाते हुए कांधे से कांधा मिलाते हुए कदम कदम मिलाएगा खुशी के गीत गाएगा, ये जिंदगी है कौम की तो कौम से लुटाएगा, इस बात का जय घोष करती हुई ग्रीन मॉडल हाई सेकेंडरी स्कूल की बच्चियां मंच के सामने से गुजरती हुई और कौमी परचम को सलामी देती हुई अब जबकि अगली परचम को सलामी पेश करते हो अपने अपने परचम को कौमी परचम के सामने झुकाते हुए बड़े खूबसूरत कदमों के साथ तो मेरी अलग पहचान लिख देना, मेरे पूछ से नाम लिख देना, ये टुकड़ी बॉयज है उसके साथ सलामी मंच से गुजरते हुए कौमी परचम को सलामी पेश करते हुए ये टुकड़ी पैरामाउंट हायर सेकेंडरी स्कूल डोडा की है, इसकी कायदत के तो गवर्नमेंट मिडिल स्कूल नगरी की ये टुकड़ी गवर्नमेंट मिडिल स्कूल नगरी की ये टुकड़ी सलामी मंच के सामने से गुजरते हुए कौमी परचम को सलामी दिल में देखना है जोर कितना सदासों निगाहें जो है वो मार्च पास पे टिके हुए हैं, अगली टुकड़ी इस्लामी मंच और बच्ची बॉयज मिडिल स्कूल बंडोड़ा की टुकड़ी और वैसा ही अद्भुत यहाँ पे दृश्य देखने को मिलता हुआ टुकड़ी जिसे कमांड करें देवन और इनके फ्लैग फ्लाइंग कमांडर है सोहेब, कदम से कदम ताल से ताल कंधे से कंधा मिलाते हैं बच्चे सलामी मंच के सामने से गुजरते हुए, तमाम उनके इंचार्ज जो टीचर्स हैं वो भी यहीं पर रहेंगे, एडीसी सर ने सीओ सर ने और खान साहब ने उनसे जरूरी बात करनी है तो वो लोग जाएंगे नहीं, जो चला जाएगा उसकी आइटम कैंसिल भी हो सकती है, कोई टॉप लेवल इंस्ट्रक्शन उनको शेयर करनी है जिन स्कूलों के बच्चे कल्चरल प्रोग्राम में हिस्सा ले रहे हैं, ये ध्यान दें पूरी तरह से आप जो अगली टुकड़ी इस्लामी मंच की और बच्ची स्पोर्ट्स काउंसिल डोडा जो हर जगह जो है अपना तिरंगा हमेशा लाए बच्चे जिसे कमांड करें समीर अनायत और सेक्रेट कमांड है जो फ्लैग फ्लाइंग कमांडर है कल्याणी देवी इस्लामी मंच के सामने से गुजरते हुए कौमी परचम को बॉयज हाई सेकेंडरी के बच्चे एक कंबाइंड मार्शल जफरा खान की कायदत में यह बैंड खूबसूरत अंदाज से मंच के सामने से गुजरता हुआ एक बार फिर सुन ले जितने भी हमारे स्कूली बच्चे परेड में और या कल्चर में हिस्सा ले रहे उनके चार टीचर यहाँ पर रिपोर्ट करेंगे और बैंक के जवान अपने समाज को नहीं छोड़ेंगे यहीं पर रहेंगे
सर। इसके बाद जो अगली टुकड़ी सलामी मंच की ओर बढ़ती हुई गवर्नमेंट हाई स्कूल बंडोड़ा की टुकड़ी से कमांड कर रहे कनिका फ्लैग लाइन कमांडर सोनल सर कटा सकते हैं लेकिन सर छोटे बच्चे स्कूल डोडा की टुकड़ी एक खूबसूरत नजारा डोडा के स्पोर्ट्स स्टेडियम में देखने को मिलता हुआ हाईस्कूल डोडा की टुकड़ी कौमी पंचम को सलामी पेश करते हुए बड़े जोश के साथ अपने आज का प्रोग्राम हमने स्पोर्ट्स स्टेडियम में फुल ड्रेस रिहर्सल का रखा था तो सब बच्चों ने बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट किया। सब बच्चों ने बड़ी कड़ी मेहनत की थी और अपना प्रोग्राम सबने दिखाया तो हमें उम्मीद है कि हमारा 15 अगस्त का प्रोग्राम जो है बहुत अच्छा होगा। स्पोर्ट्स स्टेडियम की एक जो एक रौनक है बड़ी अच्छी रहेगी। सिक्योरिटी का पूरा अरेंजमेंट है जी, SSP साहब हमारे जो हैं उन्होंने पूरी फुल प्रूफ सिक्योरिटी बनाई है। सारी हर गेट में इन्होंने अपनी मशीनरी वो लगाई हुई है, अपनी मैन पावर लगाई हुई है तो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से हमें कोई ऐसा इशू नहीं है कि कोई कमी रहेगी। आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत हर घर तिरंगा अभियान चलाया जा रहा है तो वहीं BJP के कार्यालय में अभी तक तिरंगा लहराते नहीं देखा गया। हम आपको इन तस्वीरों में दिखाने की कोशिश करेंगे कि भाजपा ऑफिस में तिरंगा झंडा कहीं देखने को नहीं मिल रहा लेकिन भाजपा के कार्यकर्ता हर घर तिरंगा घर घर तिरंगा की मुहिम को लेकर लोगों को जागरूक कर रहे हैं। रामबन में हर घर तिरंगा अभियान को सुविधाजनक बनाने के लिए भारतीय सेना ने रामबन के स्थानीय लोगों के लिए रन फॉर फन का आयोजन किया। इसमें देश के प्रति अपने प्यार का इजहार करते हुए तिरंगे को थामे रखते हुए क्षेत्र के लोगों द्वारा एक मज़ेदार और मस्ती भरा 1 किलोमीटर की दौड़ शामिल थी। इस दौड़ में बच्चों के साथ साथ 422 स्थानीय लोगों ने भाग लिया जो कि ज़िले में इस तरह का यह पहला कार्यक्रम था। अधिक जानकारी के लिए देखिए ताहिर मुश्ताक की ये रिपोर्ट। जिला विकास आयुक्त ADDC किश्तवाड़ श्यामलाल ने राष्ट्रीय ध्वज फहराया और मार्च पास में सलामी ली जिसमें GDC किश्तवाड़ से जिला पुलिस CRPF IRP वन सुरक्षा बल NCC के दल शामिल थे। इस अवसर पर ADDC ने किश्तवाड़ के लोगों को स्वतंत्रता के 75वें वर्ष पूरे होने पर बधाई भी दी। सबको मेरा सबसे पहले नमस्कार आदाब। जैसा कि आप जानते हैं कि हम 75 साल आज़ादी के मना रहे हैं, 75 ईयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस जिसमें आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं जो लास्ट ईयर अगस्त 21 से शुरू होकर 15 अगस्त 22 को ख़त्म होने जा रहे हैं 75 साल हमारे। उसमें तरह तरह के कार्यक्रम किए गए, हर डिपार्टमेंट ने डिफरेंट एक्टिविटीज़ की चाहे वो स्पोर्ट्स के माध्यम से हो, अवेयरनेस के माध्यम से हो, डिफरेंट कॉम्पिटिशन्स कराए गए, डिबेट्स सिम्पोजियम्स और आज की डेट में हर घर तिरंगा की जो कंपेन चल रही है वो आपके माध्यम से सबको अपील की जाती है कि 13 तारीख से लेकर 15 तारीख तक अपने घर में तिरंगा लहराएं और अदब से लहराएं और जो फ्लैग कोड है उसको फॉलो करके लहराएं ताकि हम तिरंगे की शान में कोई कमी ना आने दें। मैं आपके माध्यम से बताना चाहता हूँ कि अभी तक हम 40,000 के करीब फ्लैग जो है वो बांट चुके हैं। हमारे पास और भी फ्लैग्स अवेलेबल हैं, हम उनको भी बांट रहे हैं। आज जो कल शाम को हमने फ्लैग कुछ मंगवाए हैं वो आज डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे और इसी के उपलक्ष में बहुत सी रैलीज का आयोजन किया गया है, बहुत से स्कूलों में कैंपेन चलाई गई हैं, गांव-गांव में PRIs ने बहुत मदद की है,
तो वो हम इसको एक कंपेन के तौर पे लेके ताकि लोग अपने घरों में तिरंगा लगाएं और अपने तिरंगे की शान जो है और इसका जो महत्व है हम वो लोगों को बता रहे हैं। इसके साथ साथ मैं आपके माध्यम से सबको अपील भी करना चाहूंगा, कल आने वाले 1 बजे के करीब हमने एक मालीपैड से भंडारपुर तक एडमिनिस्ट्रेशन विद द सपोर्ट ऑफ द पब्लिक एक बाइक रैली ऑर्गेनाइज करने जा रहे हैं। वो लार्ज स्केल पे होगी, जो भंडारपुर का आइकॉनिक ब्रिज है उस पे जाके खत्म होगी। तो मैं एडवांस में 76th इंडिपेंडेंस डे की सबको शुभकामनाएं देता हूँ, मुबारकबाद देता हूँ। थैंक यू। आजादी का अमृत महोत्सव के तहत डोडा में पुलिस और नागरिक प्रशासन ने आज जिला मुख्यालय डोडा में तिरंगा रैली का आयोजन किया। रैली स्पोर्ट्स स्टेडियम डोडा से शुरू हुई, जिसका नेतृत्व अन्य अधिकारियों के साथ पुलिस और नागरिक प्रशासन के जिला प्रमुखों ने किया। रैली पुराने बस स्टैंड डोडा में संपन्न हुई, जिसमें जिला पुलिस IRPF 33 बटालियन, SSB 7वीं बटालियन, NCC कैंडिडेट होमगार्ड की टुकड़ियों ने भाग लिया और विभिन्न स्कूलों के 1000 से अधिक बच्चे रैली में मौजूद थे। प्रशासन रामबन ने आज भारत की आजादी के 75वें साल पूरे होने पर लोगों को अपने घरों में तिरंगा फहराने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए हर घर तिरंगा का शुभ आरंभ किया। उपायुक्त रामबन मुसरत इस्लाम और SSP मोहित शर्मा ने अपने घरों के ऊपर तिरंगा फहराने के अलावा जिला पुलिस लाइन से रामबन शहर तक एक विशाल रैली को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इसका आयोजन पुलिस विभाग की ओर से किया गया था, जिसमें तिरंगा उत्सव में बड़ी संख्या में बाइक सवार वाहन छात्र छात्राओं ने तिरंगा लेकर भाग लिया। आगे वाले पीछे जाओ, पीछे वाले आगे आओ। अरे ये क्या हो रहा है? मेहरबान बर्बाद हो जाएगा और ये क्या केमिकल फैक्ट्री का गंदा कचरा, गंदा पानी नदी के साफ पानी में मिल रहा है, इससे तो नदी का साफ पानी दूषित और तबाह हो जाएगा। क्यों बेटा, अगर हम गड्ढा खोदेंगे बारिश का पानी उस गड्ढे में जमा हो जाएगा और इसे आने वाले कल में हमारा पानी हमारे देश के ग्रामीण और शहरी इलाकों में शुरू किया जाएगा। इसका थीम है कैच द रेन वेयर इट फॉल्स व्हेन इट फॉल्स, यानी बारिश के पानी को कैच करो चाहे जैसे भी और चाहे जब भी ये गिरे।
प्रोग्राम्स और बाकी जितनी भी एक्टिविटीज़ थी वो सारी जो है वो हमने वहाँ पर उसका फुल ड्रेस रिहर्सल किया। उसके अलावा हमारे जो स्कूल के बच्चे हैं, गवर्नमेंट स्कूल्स के और कुछ प्राइवेट स्कूल्स के बच्चे जो हैं, दे ऑल्सो कॉन्ग्रीगेटेड और उन्होंने इंडिया एट 75 जो है उसको लेके नेशनल एंथम भी गाया और उसके हमने बहुत ही प्यारे खूबसूरत ड्रोन शॉट्स वगैरह भी लिए। दिस वॉज देन फॉलोड बाय तिरंगा बाइक रैली विच वॉज ऑर्गेनाइज बाय द पुलिस डिपार्टमेंट, जिसमें हमारे स्कूल के बच्चों ने शिरकत की और चंद्रोग से लेके पूरे आपके मैत्रा टाउन से लेकर कैफेटेरिया मोड़ तक इन द मेन रामन टाउन वो जाके वहाँ पर कंक्लूड हुई विद अ कल्चरल आइटम दैट फोकस्ड ऑन वाटर कंजर्वेशन एंड द गवर्नमेंट्स फ्लैगशिप स्कीम ऑफ जल जीवन मिशन। 15 तारीख की जो हमारी इंडिपेंडेंस डे की जो तकरीबात हैं, उसकी जो फंक्शंस हैं, उसकी जो अरेंजमेंट्स हैं, उनकी मीटिंग हमने कल ली थी और सारी अरेंजमेंट्स जो हैं वो जो है हमने मुकम्मल करनी है। थैंक यू सर। आप बने रहे चिनाब टीवी के हिंदी बुलेटिन के साथ। धन्यवाद।